नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं चुप सिरप की। और जो 100 ml का सिरप आता है, इसका ब्रांड नेम है टर्बिटोलिन सल्फेट, ब्रोमोहेक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड और गुआनिफेंसिन सिरप। ये चुप सिरप है। इसका एमआरपी आपको ₹102, लेकिन हर मेडिकल स्टोर पे ₹100 मिल जाएगा। इसका डोज़ 10 ml सुबह-शाम। अगर बहुत ज़्यादा खाँसी आ रही है तो सूखी खाँसी, गीली खाँसी, बलगम इत्यादि सबसे बेस्ट सिरप मानी जाती है। यह चुप सिरप हर मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। ये हरा कलर का आता है। इसका कंपोज़िशन बहुत ही अच्छा है। धन्यवाद दोस्तों।